चला, चला हर हर महादेव यस दखन का सिवा मराठों का छत्रपति इस दुनिया से रुखसत हो चुका है अब जल्दी मराठों की जमीन पर भी मुगलों का राज होगा शेर नहीं रहा लेकिन छावा बेबी जंगल में घूम रहा है फाड़ देंगे मुगल सल्तनत की छाती अगर मराठा साम्राज्य के विरुद्ध सोचने की जरूरत की करते सीधा शिकार करते हैं की। थे, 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 थे। ये संग्राम एक स्वराज बनाने का प्रयत्न है स्वराज हर एक इंसान को सुरक्षित रखने के लिए ईश्वर की इच्छा है राज्य वहावे की इच्छा हम औरंगजेब से मिलने वाले हैं आपकी आंखों में जरा भी चिंता नजर नहीं आ रही हौसले परिवार का हर पुरुष पहाड़ी तूफान है रिएक्शन देतो तो तो नाही रोक पाए उसका कोई क्या बिगाड़ ले गाइस ये जो एक्टर है वो कितना सूट हो रहा है उस कैरेक्टर में हां महाराज जी का रोल तो करतोय तो किती जास्त सूट होतो त्या गोष्टीला तुम्ही ऑब्जर्व करू शकता म्हणजे आपण बरेच असे रोल बघतो व ज्यात आपल्याला थोडं थोडं ऍडजस्ट करा लागतं की चल आपण ऍडजस्ट करू पण ठीक आहे सगळं चालते पण विकी कौशल जी इतके सूट होता है रोल हाय हाय। परिवार का हर पुरुष पहाड़ी तूफान है तो जिसकी गति को पर्वत भी नहीं रोक पाए उसका कोई क्या बिगाड़ लेगा पूरे खानदान की लाश पर खड़े होकर हमने ताज पहना था और अब उसी वक्त पहनेंगे सब कुछ कुंजी चाचा रंग नजल आए उसे लाल कर दो समय आ गया है अब वार होगा और रंग और उसकी सल्तनत को जला के राख कर देंगे हमें हराने वाली हर कोशिश को मारेंगे हर षडयंत्र को तोड़ेंगे छत्रपति शिवाजी महाराज का सपना जय ओतले रे स्वतः प्रतीक्षा तो कर रहे थे विश्वास आपका साथ है तो युद्ध लगे त्योहार ऐसा हाल करो कि वो अपनी मौत की भीख मांगे मौत के घुंगरू पहन के नाचते हैं मराम हमारी मौत के हर घर एक नया सिवा एक नया संभव पैदा करेगी लेकिन जब तू मरेगा तब ये तेरी मुगल सल्तनत भी मर जाएगी याच्यामध्ये तो सीन दाखवला आहे भावांनो म्हणजे महाराजांना जे बांधलं आहे आणि तो समोर उभा आहे अफजल औरंगजेब सॉरी आणि म्हणजे तो सीन ह्याच्यात आहे याचा अर्थ मोठा मूवी असणार आहे खूप